King Charles, and today we're with Raghav, Slow Motion King. Hey guys. As Diwali is coming, we thought of doing the farting prank in a different way. Let's go. भैया दिवाली का सीजन चल रहा है, पटाखे वटूखे फोड़ रहे हो? नहीं फोड़ रहे? मैं तो बहुत फोड़ता हूँ। तो बहुत फोड़ते हैं। सुनो वो दिवाली पे पटाखे फोड़ते हो क्या? धमधमा के? हाँ फोड़ते हैं। मैं भी फोड़ता हूँ। वो देखो ऐसे फोड़ता हूँ मैं। भाई आप ऐसे फोड़ता है? नहीं भाई तेरे काम है। इससे धीमा फोड़ता है? नहीं भाई तू फोड़, तुझे जैसे फोड़ ले तो फोड़। पंडित उसके अंदर क्या कहते हैं, जब वैल्यूएशन कराते हैं तो फर्स्ट राउंड ऑफ एक्सक्यूज मी, दिवाली आई है, आप लोग पटाखे वटाखे फोड़ते हो? नहीं फोड़ते? मैं तो बहुत फोड़ता हूँ। सुनो कैसा लगा? ओए हो भाई क्लैप। थैंक्स यार। एक और ऐसे बोल। वन इतना अच्छे नहीं आप। भाई दिवाली का सीजन चल रहा है ना अभी। तो पटाखे उठाके फोड़ रहे हो खूब? कहाँ पे पटाखे? नहीं भाई, हम पटाखे नहीं फोड़ते, कंट्रोल करते हैं। मैं नहीं करता कंट्रोल, मैं तो फोड़ देता हूँ। सुनो दिवाली आ रही है तो पटाखे वटाखे फोड़ते हो क्या? फोड़ते हो? कंपटीशन लगाओगे मेरे साथ? चलो अभी लगाते हैं। आओ। आप पटाखे फोड़ते हो दिवाली पे? दिवाली पे पटाखे फोड़ते हो? बुढ़े बच्चे फोड़ते हैं। हम भी फोड़ते हैं बड़े पे। हमने चेंज कर दिया है फोड़ने का स्टाइल। ये सुनो ऐसे। वो आप दिवाली पे पटाखे फोड़ते हो क्या? नहीं यार, ये पटाखे मेरा बन गया। मैं तो फोड़ता हूँ। सुनोगे? फोड़ ले। 2-4 और फोड़। 2-4 और? आप भी मेरे साथ फोड़ो ना। फोड़ो ना। बाइक की चाबी नहीं मिल रही है। क्या यार टेंशन हो रही है, बाइक की चाबी नहीं मिल रही। है ना? मैं और फोड़ना है और। आप दिवाली पे पटाखे फोड़ते हो? फोड़ते? मुझसे कंपटीशन लगा लो। अभी क्या आजकल दिवाली का सीजन चल रहा है ना, तो पटाखे फोड़ रहे खूब। यहाँ पर नहीं, यहाँ पर नहीं, वैसे ही फोड़ रहे हो? फोड़ते हो? मैं भी बहुत फोड़ता हूँ। बम ऐसे। देखो सुनो। अरे मैंने कल आपके गोलगप्पे खा दिए थे। क्लास एंडिंग। भैया आप वो दिवाली पे पटाखे फोड़ते हो क्या? कम फोड़ते। क्या था? कम फोड़ते हो? मैं बहुत फोड़ता हूँ। सुनोगे? सूती आपा करना जरूरी था। भैया वो आप दिवाली पे पटाखे फोड़ते हो क्या? नहीं फोड़ते? सही में? ओए फोड़ दिया। अभी कह रहे हो नहीं फोड़ते पटाखे? अरे ओए क्या गया? फोड़। ओए भाई बहुत है तू। फोड़ो जरा, फोड़ के दिखाओ एक। नहीं मैं नहीं फोड़ूंगा। अरे फोड़ तो दिया। नहीं फोड़ तो दिया। पटाखे फोड़ते हो आप लोग? क्यों? मैं हो जाऊँ पटाखे? कंपटीशन लगा लो। बस एक और। नहीं फोड़ते? अब मैं तो बहुत फोड़ता हूँ यार। फोड़ यार साथ में। What's this man? This is the farting prank man. You've been pranked. Hope you guys like this video, and if you did, then do give it a thumbs up, share this video, and subscribe. Happy Diwali. Merry Diwali मुबारक. Bye bye. भैया दिवाली आ रही है यार, आप बातें हो।